Hi, very good evening, students. Welcome to Pariksha Idea. Today's lecture is for Indian polity, and it will be an introductory class for those who are preparing for civil services examination and from the very scratch, that is Indian polity or other subjects which are being asked in civil services examination. It is very new to them, or they have the approach which is, they have that approach through which they have read earlier to this. They have the different approach. Now, in this introductory class, I will try to explain the syllabus of the examination, that is for UPSC and its other public service commission. At the same time, we will try to discuss about the different political words and their meanings. This is a introductory class, and from here onwards, in today's class I will try to give you a brief introduction related to the Indian polity and what sort of questions they are going to ask in the UPSC examination. So let us start with the syllabus part of Indian polity that is being asked in UPSC examination. Before getting into the point for introductory classes, if somebody is getting into some or plunging into some subjects, they have the knowledge about the various dimensions of the subject. At the same time, the words, the value-laden words that are being specific to that particular subject. So you have to be very clear about those subjects, those words, those dimensions. Aaj ke is lecture mein Indian polity ke, first of all, before getting into this UPSC's Indian polity, you have to be very clear about the syllabus part. Syllabus. Because ultimately you have to keep always in mind, aapko syllabus hamesha aapke jhan mein rakhna hai, taki jab aap chalte bhi rahenge, ab kahin par bhi kitab aapke paas nahi hai, phir bhi agar syllabus aapko dhyan mein rahega, to aap kya kar sakte hain ki apne jo questions hote hain ya कोई भी सराउंडिंग्स में जो पॉलिटिकल इश्यूज और रिलेटेड टू द पॉलिटी है, अगर उन चीजों को आप जोड़ सकते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन से. सो फॉर दैट सिलेबस इज नीडेड, आपको सिलेबस ध्यान में रहना चाहिए. व्हाट इज बीइंग आस्क्ड इन सिविल सर्विस एग्जामिनेशन इज ऑन इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस. फर्स्ट पॉइंट इज इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस, दे आर आस्किंग फ्रॉम दिस पार्ट. Political system, the political system we have in our Indian constitution, in the governance, how it is being functioning, the political system they are asking. Panchayati Raj and other municipalities and all the local bodies they are asking. So you have to be very clear about the syllabus. Or syllabus agar clear hai, toh fir aap unme se question bana sakenge. So this is all about syllabus. And then जब आप सिलेबस जान जाएंगे लगातार, आप सिलेबस करने के बाद आप क्या करें, जब आप कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक को पढ़ते हैं, पढ़ने के पहले आप जो पिछले क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं, दोज आर आस्क्ड प्रीवियसली इन यूपीएससी एग्जामिनेशन और अदर स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, मोस्ट इंपॉर्टेंटली द उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन. दे उत्तर प्रदेश और यूपीएससी एक बराबर के पब्लिक सर्विस कमीशन है. सिर्फ वहां पर क्या होता है, आप आईएएस हो जाते हैं, वहां एसडीएम होते हैं. एग्जामिनेशन दोनों का मोर और लेस बराबर ही रहता है. अब इंडियन पॉलिटी में जब आप सिलेबस को, आपको जब पता चल गया कि सिलेबस इस तरह का, इससे क्वेश्चन इस तरह से पूछे जाएंगे, तो अब सिलेबस को जानने के लिए आपको क्या क्या सिलेबस के अंदर इंग्रेडिएंट्स हैं. तो फ्रेंड्स, इंडियन पॉलिटी में अगर हम चले तो इंडियन पॉलिटी को सबसे पहले अगर आप देखेंगे सिलेबस में, तो इंडियन पॉलिटी किस तरीके से, कैसे, सबसे पहले होता है कि इसकी ब्रीफ हिस्ट्री. इंडियन पॉलिटी में वी आर टॉकिंग अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशन. इंडियन पॉलिटी में कॉन्स्टिट्यूशन की ब्रीफ हिस्ट्री क्या है, कैसे आखिर हम
इस कॉन्स्टिट्यूशन जो कि अडॉप्टेड इनेक्टेड अडॉप्टेड और 1950 में इसको आपने क्या किया अडॉप्ट कर लिया और 1950 में अडॉप्ट करके आपने इन चीज़ों को इस कॉन्स्टिट्यूशन को वी द पीपल ऑफ इंडिया उन्होंने इसको ले लिया 1950 में पूरे जो प्रोविजंस थे कॉन्स्टिट्यूशन के वो ऑलरेडी इसमें इनकॉर्पोरेट हो गए। तो हम 1773 के आसपास से जो कि रेगुलेटिंग एक्ट है ये रेगुलेटिंग एक्ट पास किया गया था रेगुलेटिंग एक्ट यहां से हमने सफर कैसे 1950 का किया ये चीज आपको जानकारी होनी चाहिए क्योंकि क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये मोर ऑफ अ हिस्टोरिकल फैक्ट्स है ये दिस इज अ हिस्टोरिकल फैक्ट्स हिस्टोरिकल तो ये चीज आप हिस्ट्री के साथ भी रिलेट करके इसको आप पढ़ सकते हैं। हिस्ट्री में भी रेगुलेटिंग एक्ट पीस इंडिया एक्ट ये सारे एक्ट्स आएंगे मुरली मेंटो रिफॉर्म हो गया चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आ गया ये सारे तो आप इस चीज को वहां से करते हुए ब्रीफ हिस्ट्री को देखते हुए इंडियन पॉलिटी में यहां तक कैसे पहुंचे फिर इंडियन पॉलिटी में जो प्रोविजंस इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स हैं जिस जो सिलेबस के अंदर वो इंपॉर्टेंट सिलेबस में आपको है प्रियम्बल हो गए प्रियम्बल के बाद आपके साथ सेकेंड जब ये है कि सिटीजनशिप की बात करते हैं ये सिटीजनशिप उसके बाद आप करते हैं फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं पार्ट थ्री में है ये फंडामेंटल राइट्स उसके बाद आप डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसीज की बात करते हैं पार्ट फोर हो गया साथ ही आप डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी एंड देन फंडामेंटल ड्यूटीज जो कि स्वरण सिंह कमेटी इनके द्वारा जो कांग्रेस गवर्नमेंट था उन्होंने क्या किया था कि स्वरण सिंह कमेटी का गठन किया था ताकि वो बता सके कि जो हमारे सिटीजन है उसकी क्या फंडामेंटल ड्यूटीज होगी तो फंडामेंटल ड्यूटीज को इनकॉर्पोरेट किया किसमें आर्टिकल 51 ए में और इसको इनकॉर्पोरेट किया पहले ये इसमें 10 आर्टिकल्स थे अब चूंकि 86th अमेंडमेंट एक्ट ये होने के बाद इसमें क्या दिया गया कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल में एक था कि बच्चों को जो अब उसके गार्जियन पेरेंट उनको शिक्षा प्रोवाइड करने का अधिकार था अब उन्होंने क्या किया है कि उसमें 6 इयर्स तक को आर्टिकल 45 में 6 इयर्स तक रखने दिया और चूंकि एजुकेशन को कंकरेंट लिस्ट में रखा गया ये सारे चीज आपको जानने पड़ेंगे कंकरेंट लिस्ट क्या है यूनियन लिस्ट क्या है स्टेट लिस्ट क्या है कितने मैटर्स हैं इन सारे लिस्ट में यस यू हैव टू गो थ्रू ऑल दिस तो 86th अमेंडमेंट एक्ट जब आ गया तो इसमें 10 जो आर्टिकल थे अब ये आर्टिकल 11 आर्टिकल्स हो गए और ये फंडामेंटल ड्यूटीज है आपकी कि यू सिटीजन को सिर्फ ऐसा नहीं है कि दे हैव ओनली द राइट्स दे हैव राइट्स बट विद इन लिमिटेशंस दे हैव द ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑल्सो टुवर्ड्स देयर नेशन और वो सब सारे आर्टिकल्स में इनकॉर्पोरेट किए गए हैं। इसी तरह अगर आप देखेंगे कि जब आप चले गए फंडामेंटल ड्यूटीज के बाद यूनियन इसके क्या प्रोविजंस है इसमें प्रेसिडेंट हो गया उसके बाद प्राइम मिनिस्टर के बारे में डिस्कशन होगा पार्लियामेंट के बारे में डिस्कशन होगा एवरीथिंग विल गो इनटू दिस देन यू हैव द स्टेट और इसी तरीके से टोटल आपके सिलेबस को आपको ध्यान रखना है बिकॉज दे आर गोइंग टू आस्क क्वेश्चन फ्रॉम ऑल दिस सिलेबस और किसी भी सूरत में आप ये नहीं कर सकते हैं कि यू विल स्किप अगर स्किप करते हैं इसका मतलब है कि क्वेश्चन पूछा जाएगा एंड एट दैट वेरी पॉइंट ऑफ टाइम आपके लिए मुश्किल हो जाएगा कि आंसर कैसे करें सो बेटर सजेशन इज यू हैव टू बी अब्रिस्ट ऑफ ऑल द सिलेबस ऑल द एसेंशियल एलिमेंट्स ऑल द एसेंशियल पार्ट्स ऑफ द सिलेबस आपको पूरे सिलेबस के पार्ट्स आपको याद रहने चाहिए इवन फॉर द प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन एंड फॉर द मेंस एग्जामिनेशन इसी तरह करते करते
आपको पूरा कॉन्स्टिट्यूशन याद रहना चाहिए आपको जब, बिकॉज दिस इज एन इंट्रोडक्टरी क्लास, आई प्रिज्यूम दैट कि जो भी कैंडिडेट इस वीडियो को सुन रहे होंगे उनको इन चीज की जानकारी होनी चाहिए कि आखिर जो सब्जेक्ट्स हम पढ़ रहे हैं, जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे हैं, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आखिर चीज क्या है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कितने आर्टिकल्स हैं, कितने शेड्यूल्स हैं, कितने इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट अभी तक हो गए हैं, ये सारे डिटेल्स आपको जानने चाहिए। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अगर हम आप अगर देखें तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में टोटल चीजों को अगर आप करेंगे तो अभी तक ओरिजिनल, अगर ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन को देखें, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन वी हैव 395 आर्टिकल्स, जो लास्ट आर्टिकल 395 फिफ्थ आर्टिकल था वो रिपील्स हो गया, तो 395 इफेक्टिवली वी हैव 394 आर्टिकल्स, ये ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में। अभी के प्रेजेंट सिचुएशन में अगर देखें, प्रेजेंट में तो अल्टीमेटली प्रेजेंटली वी हैव अप्रोक्स 450 आर्टिकल्स इन आर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। दिस इज एन इंट्रोडक्टरी क्लास फॉर दोज हु आर इनिशिएटिंग इनटू दिस सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, एंड फॉर दोज ये कॉन्स्टिट्यूशन के चीजों को उनको बिफोर गेटिंग इनटू द डिटेल्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन यू हैव टू वेरी क्लियर अबाउट द सब्जेक्ट स्पेसिफिक थिंग्स, सो यू हैव टू बी वेरी knowledgeable about कि क्या हमारा constitution में था, original constitution we have 395 articles and presently we have 450 articles, the same way we have schedules, we will discuss in details about these all things later on, schedules, originally we have 8 schedules, but now we have 12 schedules, introduction like we have 2 schedules like 10th schedule, 10th, 11th and 12th schedule, they are later introduced into the Indian constitution. 10th schedule talks about anti defection law, that is, and 11th schedule talks about panchayati raj. The same way, 12th schedule, these are, though both are local, about local self-government. So 12th schedule talks about municipalities. The same way, all the schedules have their specific subjects related to the schedule. Schedule 1, 2, 3, 4, 5. Schedule, you have to be very clear about. Because like the first amendment of Indian constitution was done in 1951, first amendment, and then what it brings, schedule 9, all the land reforms that are being brought into the 9th schedule, that is by first amendment 1951. So nobody can question about if some articles, some things are put into schedule 9, nobody can question. But after we will see Kohelo case, so now we can question the legality of the articles which are pressed into schedule 9. Same way, we have schedules and then we have the parts of Indian constitution. How many parts? These are the basic things you have to, or any candidates who are going to appear or preparing for this examination, they have to be very clear about the parts of the constitution, original constitution, now the present status, schedule, and they are asking questions from this part. We have 22 parts, original constitution, we have 22 parts. Parts. Now we have 25 parts. There are 3 additions. Parts. There are 3 additions to this. There are 3 additions to this part.
parts. Originally 22 and now 3 more addition. More. Now 25. 25. But what we say is for something like what we say here is we have 22 parts divided in 22 parts only. We have added 3 more part into the constitution. So we have 25, but we say for the sake of convenience that we have 22 parts in our Indian constitution. So this is all about the Indian constitution. And Indian constitution, in this Indian constitution, we have, because constitution is like a living organism. You see, it's like a living organism. It's like tree, living organism. It grows. It is root. It's like a living organism. It grows like plants. You will take an example like plants. On this basis, we have branches. Branches are articles. And this root is, this is the value. Values, the spirit. Ethos of the constitution. Ethos. On the basis of which we are making the articles, the constitution maker, they are making articles by amending the Indian constitution. We have the provision through 368 for the Indian constitutional amendment. So now this living organism is growing. Indian constitution makers, the finest brain of Indian constitution maker, headed by Dr. B.R. Ambedkar, they have decided to not make constitution static. They decided, like, in coming situation, in coming future, we need something to change, because if some things will be static, that will die. So Indian constitution is not static. It is like organism. It can grow. It has its value, its spirit, ethos. And the same thing, its branches is like articles. Articles according to the need of the current or contemporary time. Example, before we take an example for this, like prior to this constitution, what we have, women were not given, women and the weaker section were not given a right part in the Indian democratic, any democratic Indian democratic or any democratic, in any country, they have to fight for their rights. So now, keeping the mind, things in mind, Indian constitution maker, they have made provisions for the weaker section, for the woman. Now you have seen Maternity Benefit Act, Equal Remuneration Act. Same way for the weaker section like SC, ST and OBC, you have heard about Indira Sahni case. Even we made provision for SC, ST, constitutional provision, you remember, you know, 332. We have given seats for those like SC, ST in the Indian parliament and state legislature. So what we are doing, we are not making our constitution static. Constitution is like a living body and it's growing. So you have to keep all these things in mind. And then Indian constitution, when you have gone through all these things, like what is the syllabus, what is Indian constitution, what is the original Indian constitution,
In that original Indian constitution, we have how much Article 395 articles were there, Part 22 parts were there, Schedule 8. But with passing time, things had changed. Now we have 25 parts included into 22 only. We have added, that is in 9, Panchayati Raj, municipality, cooperative. We have incorporated into our Indian constitution. Tribunals we have added. At the same time, in articles, we have gone through a lot of articles. Constitutional amendment. We talk about constitutional amendment also. Till now, we have 105 constitutional amendment. This is the recent 105 constitutional amendment. So the point is, you have to be very clear about what you are reading, how you are reading, what are the ingredients you have to read. This all thing you have to go through. Now, coming back to this Indian Constitution. This is an introductory class for all of the newcomers. Now, Indian Constitution is divided into two parts. ये दो part में इसको divide कर सकते हैं आप. Indian Constitution. Indian Constitution is divided in two parts. First part talks about the political philosophy. And the second part, that is articles. Talk about articles, that is the body. This is article body, and this is called polity part. This is polity part. So Indian, you have to, when you are reading Indian Constitution, aapko karna kya hai? Ki Indian Constitution ko samajhne ke liye, uski political philosophy ko bhi aapko samajhna hai. Kyun aakhir humne is tarah ke Constitution mein aise se cheez, jaise ki aap, to understand the political philosophy, you have to get into the, that is objective resolution, that is being crystallized into Indian Constitution mein, it becomes preamble. Preamble talks about the political philosophy. It talks about the political philosophy. Political philosophy like talks about justice, talks about equality, talks about liberty. These are the values. And today I will try to explain you about the Indian, that is of the Indian Constitution, the political philosophy aspects that is being crystallized into preamble. You will see the reflection of every, because political philosophy, what is political philosophy? Let's see, what is political philosophy? For any constitution, I'm not talking about only Indian constitution. Har ek desh ke constitution ki apni ek political philosophy hai. Political philosophy is the soul, the spirit, the ethos of any, किसी भी देश के constitution का political philosophy, वहां का spirit, soul, ethos, and soul or spirit you cannot make in a day. इसको बनने में सालों, centuries लगे हुए हैं. Even in Indian constitution, when you will get into Indian constitution, इसकी Indian philosophy जानने के लिए, जो इसका soul है, इसको जानने के लिए, we have to go deeper into the Indian historical part. Like, हमें कहाँ तक जाना पड़ेगा? हमें, we have to get into Indus Valley civilization, that is prehistoric part, prehistoric era. आपको पॉलिटिकल फिलॉसफी इन, वी कैन सी
अब आपको हिस्ट्री की जानकारी अगर होगी तो इंडस वैली सिविलाइजेशन, जो हड़प्पन सिविलाइजेशन जिसको आप बोलते हैं, बिकॉज द लैंग्वेज द स्क्रिप्ट हैज नॉट बीन डेसिफर्ड, अभी तक इसको पढ़ा नहीं जा सका है, बट वी कैन सी द स्पिरिट द आर्ट, वी कैन सी इट फ्रॉम और कैन इन्फर फ्रॉम, हम निकाल सकते हैं उनके आर्ट कैसे थे, ट्रेड क्या थे उनके, उनके कल्चर क्या थे, उनके डांस को हम वहां से समझ सकते हैं, डांस हर चीज को, बिकॉज उनके जो सील है, सील इन सारे में, इन सारे चीजों को इनक्रिप्टेड किया गया है, वी हैव नॉट डिसाइफर्ड, लेकिन हम उसके पिक्टोग्राफिक सील से वी कैन इन्फर दिस ऑल द वैल्यूज, द वैल्यूज वहां ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल, डांसिंग गर्ल, द फ्लरिशिंग ट्रेड, द फ्लरिशिंग ट्रेड, आर्ट, एवरीथिंग इज बीइंग इनक्रिप्टेड इन द सील. तो इससे वैल्यू क्या निकल रहा है, एंड आप वहां देखेंगे किस, आप वहां पर देखते हो यूनिकॉर्न, एक श्रृंगी जो आपने चीजें वहां पर देखे, जानवर को आप देख सकते हैं, कई चीज आपके जो सोल स्पिरिट है, जो हिंदुइज्म की जो फीलिंग है, हिंदू, हिंदू की फीलिंग, कल्चर, ये सारे चीज आप वहां से देख सकते हैं. आप वहां पर जब आप जाएंगे पूरे डिटेल में देखेंगे, सो ये जो सोल है, सोल एक दिन का नहीं बना हुआ, स्पिरिट, एथॉस जिसको आप कहते हैं, प्री हिस्टोरिक एज से आप ये देख सकते हैं. लेटर इन जब आप वैदिक पीरियड में चले जाएंगे, वैदिक पीरियड में आप देखेंगे कि वहां पर सभा और समिति, इन व्हेन यू गो डीपर इनटू वैदिक पीरियड, वैदिक पीरियड इसमें सभा, वी आर डिस्कसिंग अबाउट सभा और समिति, समिति, ये सभा और समिति क्या है, सभा और समिति वॉज लाइक, अभी एक एक प्रोटोटाइप था ये, दिस इज अ प्रोटोटाइप, किस चीज के लिए, अभी आप इसको लोकसभा और राज्यसभा के रूप में देख सकते हैं, वहां पर राजा के, राजा को सुझाव देने के लिए सभा और समिति ऐसे चीज वहां पर रहते थे, वहां पर होते थे. राजा जो राजन थे, राजन इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या था, राजन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी कि स्टेट, एज ए दे आर रिप्रेजेंटिंग स्टेट को, हर लोगों का आपको क्या करना है कि प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना है, उसके चीजों को, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना है, उसके वो वंश की बात होती थी. तो एनिमल हस्बेंड्री आप वहां से ले सकते हैं, एनिमल हस्बेंड्री कि जो जानवर जो थे उनकी रखवाली करना है, और स्टेट को ये टैक्स देते थे, टैक्सेशन सिस्टम की बात होती है. राजन वॉज नॉट एबल टू, राजन किस चीज से, ही वॉज नॉट ऑटोक्रेटिक नहीं था, ऑटोक्रेटिक, ही वॉज नॉट ऑटोक्रेटिक, ही वॉज गवर्न बाय द रूल ऑफ लॉ. क्यों, क्योंकि अगर राजन रूल ऑफ लॉ से गवर्न नहीं होगा तो उसे डर रहता था कि गॉड मुझे देख रहा है, और गॉड के उसमें चूंकि नेचर वर्शिप होता था, तो वहां पर आप क्या देख रहे हो, पूरे जो पॉलिटिकल फिलॉसफी है, दिस इज गोइंग ऑन. राजन दे आर एक्टिंग, कैसे एक्ट करते थे, रूल ऑफ लॉ, कोई आर्बिट्ररी ऑटोक्रेटिक डिसीजन नहीं ले सकते थे. सभा और समिति उनके मदद के लिए रहता था, सभा और समिति जो कि अभी के प्रोटोटाइप आप देखते हैं लोकसभा और राज्यसभा की तरह है. तो ये फिलॉसफी वहां से आ रही है. अब आप अगर इसी समय में देखेंगे कि जब लेटर वैदिक पीरियड के समय दौरान में ही आप अगर ये देखें कि व्हाट इज हैपनिंग ड्यू टू द एट्रोसिटीज ऑफ द ब्राह्मणिकल कम्युनिटी, वहां पर इतना ज्यादा कॉस्ट लॉटरिंग होने लगा, इतने नॉन वायलेंस, दिस ऑल आर हैपनिंग. तो एट द सेम टाइम फॉर द रिवोल्ट वहां पर क्या हुआ, ब्राह्मणिकल एट्रोसिटीज इसके अगेंस्ट में, अगेंस्ट ऑफ दिस ब्राह्मणिकल एट्रोसिटीज इसके खिलाफ में जैनिज्म एंड बुद्धिज्म,
ये दोनों दोनों क्या हुआ, दोनों का ग्रोथ हुआ. एंड वॉट इज जैनिज्म एंड बुद्धिज्म, इट टॉक्स अबाउट नॉन वायलेंस, वायलेंस. इट टॉक्स अबाउट इक्वालिटी. लड़ाई क्या हो रही थी वहां, इक्वालिटी, क्योंकि जो कम्युनिटी थी उसको सिर्फ जो वैदिक सिस्टम, वैदिक जो पीरियड में रहा उसमें, अगर आपको पता ही होगा वर्णा वर्ण व्यवस्था, उसमें जो नीचे के पायदान में थे उनको इक्वालिटी नहीं थी. धीरे धीरे वुमेन की भी स्थिति खराब होने लगी, तो ये सारा वुमेन की भी जो स्टेटस वो डिविंडल हो गया. वुमेन स्टेटस, ये धीरे धीरे इसका वुमेन का स्टेटस कमजोर होने लगा. तो ये हम यहां से क्या देख रहे हैं कि वी हैव द वैल्यू ऑफ नॉन-वायलेंस, इक्वालिटी. इसके साथ में जब जैनिज्म और बुद्धिज्म दे केम इनटू द फोर्स, अब ये आ गए, तो इन्होंने क्या सिखाया, रिलीजियस टॉलरेंस, टॉलरेंस. वी विल सी लेटर ऑन इन दिस प्रीएम्बल, वी हैव इनकॉर्पोरेटेड ऑल दीज थिंग्स इनटू आवर पॉलिटिकल फिलोसफी, जो थी वो सारे प्रीएम्बल में हम लेके चले आए. समबडी, और सब कहते हैं कि सेकुलर जो अभी चीज 42nd अमेंडमेंट के बाद सेक्युलर स्टेटस लेके आया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, बट द इथॉस, द स्पिरिट, एवरीथिंग वाज इनग्रेन्ड इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. ये शुरू से ही चला आ रहा है कि हम सेक्युलर शुरू से थे. वी हैव टॉलरेटेड, हमने बुद्धिज्म, जैनिज्म, हिंदुइज्म, एट द लेटर पीरियड वी सी मुगल्स, जितने भी. अब हम इसमें और चीज आप अगर आप देखें, अगर हिस्ट्री में आप देखेंगे तो यू विल सी इंडो सीथियंस, सीथियंस आए, इंडो ग्रीक्स आए, ग्रीक्स, इंडो ग्रीक्स आए. इसी तरह से उस समय में आप देखेंगे इंडो ग्रीक्स आने के बाद ग्रेसियो, जो ग्रेसियो आर्ट जो था, इंडो ग्रेसियो जो मिक्सचर होने के बाद उस तरह का आर्ट का, हेलेनिस्टिक आर्ट जो है उसका डेवलपमेंट होता है. तो आर्ट एंड कल्चर के चीजों को भी हम लेके चले आए, प्लस व्हेन दे ऑल द foreign people, foreign rulers, they came to India later on into the, ye ek saath aake pure Indian society mein jo us samay prevalent tha, us society mein usne kya kiya, they merged into the Indian society aur usme commonness, the common fire mein, us altar mein jaake usne kya kiya, oneness, a concept of India, concept of India, ki hum हम लोग एक हैं. वी लर्न डिफरेंट कल्चर्स, वी लेफ्ट समथिंग ऑफ आर्ट्स, और हमने उनके चीजों को सीखा, उन्होंने हमारे चीजों को सीखा. तो कल्चरल के वैल्यू एडिशन हम करते गए, वहां से हम वैल्यू लेके आए. वैल्यू क्या हुआ, नॉन वायलेंस, इक्वालिटी, कोऑपरेशन, सारे चीज हम यहां से लेते आए हैं, टॉलरेंस. साथ में हम ये भी देखते हैं वहां पर कि जो सिचुएशन अनटचेबल्स के लिए थे, जो बाद में कालांतर में आप देखेंगे जो हिस्टोरिकल फैक्ट्स आते आते उनकी दयनीय स्थिति हो गई, तो उनके लिए भी किस तरह की चीजें भारत सरकार ने, जो भारत सरकार उस समय, आप ये कह सकते हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर था, यू हैव, इफ यू वांट टू अंडरस्टैंड द सिचुएशन यू हैव टू गेट इनटू द शूज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मेकर, जो उन्होंने जो पार्टिसिपेट कर रहे थे उनमें डिस्कशन आप जाके देख सकते हैं, किस तरह के डिस्कशन हुए, डिबेट हुए, इन सारे चीजों को इनकॉर्पोरेट उन्होंने किया है. और अब इंडियन जो पॉलिटिकल फिलॉसफी, पॉलिटिकल फिलॉसफी आप अगर देखें, इंडियन पॉलिटिकल फिलॉसफी, तो इंडियन पॉलिटिकल फिलॉसफी में हमने क्या किया, हम शुरू से ही इक्वालिटी की बात कर रहे हैं, इक्वालिटी, इक्वालिटी सब सबको. आप सभा समिति आप देखेंगे उधर, उत्तरा मेहरून इंस्क्रिप्शन देख लें आप टेंपल के अंदर में, वो किस तरह से जब विपत्ति होती थी या आपदा आता था तो उस समय से टेंपल का क्या रोल होता था, कैसे वो एक तरह से जो अभी एनडीआरएफ की टीम जो काम कर रही है उस तरह से वो वर्क कर रहे होते हैं. तो हमने इक्वालिटी, जैनिज्म, बुद्धिज्म में टॉलरेंस हमने देखा, टॉलरेंस. इंडोसीथियंस जो फॉरेनर्स आए वो आके यहीं बस गए, कॉमन कॉल्ड्रॉन में एक हो गए, और फायर ऑफ इंडियन फायर में आके इंडियन कल्चर को उन्होंने ले लिया. तो इंडियन पॉलिटिकल फिलॉसफी में इक्वालिटी,
टॉलरेंस, उसके साथ में आपने क्या किया, नॉन वायलेंस, वायलेंस, जस्टिस की बात करते हैं आप, जस्टिस, ये सारे चीज आपने क्या किया इंडियन पॉलिटिकल फिलॉसफी में। आप अपने को अभी हम कहते हैं ये सेक्युलर की बात कर रहे हैं, वी हम तो पहले से ही सेक्युलर थे, हम तो चीजें हमारी सेक्युलर, जो प्रोविजंस हमने 42nd अमेंडमेंट के बाद इसको सेक्युलर स्पेसिफिक जो हमने वहां किया है। लेकिन अगर आप प्रीवियस जो प्रीएम्बल देखेंगे उससे पहले, उनसे पहले ही जस्टिस में चीजें में आप देखेंगे सेक्युलर के कॉन्सेप्ट वहां पर हैं, ये सेक्युलर के कॉन्सेप्ट। तो ये सारे जो पॉलिटिकल फिलॉसफी यहां पर आके आप यहां देख सकते हैं। इंडियन पॉलिटिकल फिलॉसफी में और कुछ चीजें बात करने की है, पॉलिटिकल फिलॉसफी जब आप अपने क्यों, ये देखिए पॉलिटिकल फिलॉसफी वैल्यूज की बात करता है, तो वैल्यूज के वी हैव आवर पॉलिटिकल फिलॉसफी दैट वैल्यू द सोल द स्पिरिट। हम कोई भी कानून या कोई भी आर्टिकल ऐसा नहीं इंप्लीमेंट कर सकते या बना सकते हैं जो हमारे वैल्यूज के अगेंस्ट है। यहां एक चीज आपको समझने का है कि दो टर्म को समझिए, लॉ और मोरालिटी। व्हाट इज लॉ एंड व्हाट इज मोरालिटी? लॉ मींस द गवर्नमेंट through its constitutional machinery, आपको उसने क्या किया, you have, they have provided you right, आपको right दिया law के through, साथ में जब right आपको दिया, they have provided right to you, it gives, इसके साथ ही दूसरे पर, जैसे मान लेते हैं कि आपको आपका right है कि आप क्या करेंगे, examination में बैठेंगे, UPSC के examination में बैठने जा रहे हैं, आर्टिकल 16 के साथ आपको ये राइट है, आपके आपको ये राइट है 16 एससी एसटी उन सब जो वर्गों को, ओबीसी जितने भी हैं वर्ग उसमें 15-16 को इंक्लूड कर लीजिए, उनके पास ये अधिकार है कि जब हम एग्जामिनेशन देंगे तो दूसरे पर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि एग्जामिनेशन अगर आपने क्वालिफाई किया, क्वालिफाइड अगर आप हो गए तो ये आपको वो सर्विस भी प्रोवाइड करेंगे। सर्विस मीनिंग देयर बाई इज कि इफ somebody हैज राइट तो दूसरे पर responsibility और ड्यूटी आ गई। मोरालिटी, what is morality? मोरालिटी इज कि मोरालिटी अभी ये लॉ नहीं बनाया है, सिर्फ मोरल प्रिंसिपल पे है, लाइक ऑनेस्टी इज अ मोरालिटी, ऑनेस्टी कि कोई भी चीज ईमानदारी से हमें करना चाहिए। दूसरा मोरालिटी ये है कि इक्वालिटी होनी चाहिए, इक्वालिटी। तो क्या ऐसा कोई ये मोरालिटी इक्वालिटी लॉ तो नहीं है? दिस इज नॉट अ लॉ। इक्वालिटी इस तरह से आप इसको ये नहीं कर सकते कि अगर इक्वालिटी हम नहीं कर पा रहे, किसी को अगर दे पा रहे हैं इक्वालिटी तो क्या होगा, क्या हम ऐसे कोई भी कानून या कोई ऐसा आर्टिकल बना सकते हैं जो इक्वालिटी के अगेंस्ट चला जाए? बिल्कुल नहीं बना सकते। इसको हमको करने के लिए हमने क्या किया, इसको पूरे टू गिव इक्वालिटी द राइट, इसको देने के लिए हमने लॉ बनाया है। कैसे लॉ बनाया हमने? प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन, प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन। हम किसी भी दो जो क्लास है, जो सफरिंग क्लास है, उनके लिए हमने क्या किया, प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन आर्टिकल 14 में लेकर चले आए और उनको एक अधिकार दे दिया कि वी कैन इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हम उसके लिए एक जो रैशनल क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, रैशनल क्लासिफिकेशन, वी कैन मेक इट क्लासिफिकेशन। तो कहने का क्या मतलब हुआ कि जब पॉलिटिकल फिलॉसफी कैन नॉट गो अगेंस्ट द वैल्यूज, पॉलिटिकल इन पॉलिटिकल फिलॉसफी की जो वैल्यूज है उसके खिलाफ आपका कोई भी आर्टिकल, कोई भी सेक्शन नहीं जा सकता, भले ही वो लॉ में अभी परिवर्तित नहीं हुआ है। इवन देन पॉलिटिकल फिलॉसफी इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन जो है, अगर कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, व्हाई इट इज नीडेड कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाई इट इज नीडेड कॉन्स्टिट्यूशन जो है, इसलिए क्योंकि आपको पता है कि हमारी हिस्ट्री जो है उसमें हमने देखा है कि कोई भी, जैसे अगर ऑटोक्रेटिक रूलर आ जाए, ऑटोक्रेटिक
रूलर हो तो वो क्या करता है, ऑटोक्रेटिक रूलर। तो अगर उसने पावर को असर्प कर लिया तो आपने कई चीज देखें, अगर ब्रिटिश के समय में देखें, ब्रिटिश के समय में अगर आप जाएं, ब्रिटिश एरा, यहां पर क्या हुआ कि ऑटोक्रेटिक ही चीज थी वहां पर रूल ऑफ लॉ चीजें नजर नहीं आती है, वहां नेचुरल जस्टिस, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन इज बेस्ड ऑन व्हाट। कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी देश में दो कॉन्सेप्ट होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। किसी भी देश का कॉन्स्टिट्यूशन हो सकता है, ये जरूरी नहीं कि वहां रूल ऑफ लॉ या नेचुरल जस्टिस के साथ वो कॉन्स्टिट्यूशन आएगा। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म क्या है, एक सिविलाइज सोसाइटी में दे इनकॉर्पोरेट द नेचुरल जस्टिस, रूल ऑफ लॉ। यहां पर लॉ इज सुप्रीम, रेक्स सुप्रीमा, रेक्स सुप्रीमा, दैट इज लॉ इज सुप्रीम, लॉ इज सुप्रीम। कोई राजा सुप्रीम नहीं हो सकता, दे आर बाउंड बाय द कॉन्स्टिट्यूशनल नॉर्म्स। जो प्रोविजंस दिए हुए हैं, जो कि बने हैं, उसके खिलाफ वो नहीं जा सकते। इवन द जो अगर आप इंडियन कॉन्टेक्स्ट में देखें तो लोकायुक्त और लोकपाल विधेयक इसलिए लाया गया, बड़े से बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल जो होल्डर हैं उनको क्या कर सकते हैं, देख आप रूल ऑफ लॉ नेचुरल जस्टिस के साथ में अगर करप्शन में लिप्त हैं तो दे आर बाउंड और दे हैव टू बी टेस्टेड ऑन द एनविल ऑफ रूल ऑफ लॉ नेचुरल जस्टिस। तो रेक्स सुप्रीमा है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में ब्रिटिश इरा में रूल ऑफ लॉ नहीं था, वहां पर क्या आपने याद अगर आपको हो, रॉलेट एक्ट। ये क्या कहता है, रॉलेट एक्ट कहता है कि वहां पर नो बेल। और यहां पर बेल तो मिलेगा ही नहीं, आप और क्या कर रहे थे, आर्बिट्ररीली यू आर अरेस्टिंग, आर्बिट्ररी अरेस्ट आप करते थे चीजों को। इसीलिए जो कॉन्स्टिट्यूशन में है, हमें क्या है कि जो ऐसा रूल ऑफ लॉ नेचुरल जस्टिस के साथ ऐसे प्रोविजंस को, ऐसे रूल बुक्स को हमने ले लिया ताकि कोई भी जो संविधान में जो संवैधानिक पोस्ट को होल्ड कर रहे हैं या एग्जीक्यूटिव है वो आर्बिट्ररी ना हो जाए, वो ऐसा फंक्शन ना करे कि पूरे पावर को असर्व करके किसी भी, जो कि हमारा क्या है, हमारा कॉन्सेप्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन कहता है वेलफेयर ऑफ द पीपल की बात करता है। तो अगर हम क्या करते हैं, अगर कॉन्स्टिट्यूशन में वेलफेयर ऑफ द पीपल है और आर्बिट्ररी डिसीजन लेते हैं तो वेलफेयर होगा कैसे। तो इसके लिए एवरीबडी इज बाउंड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन, बाय द, अगर सब्सटैंटिव लॉ अगर देखेंगे, उधर आईपीसी देख लें या अगर सीआरपीसी, इन सब प्रोसीजरल लॉ, एवरीवन हैज टू फॉलो दिस। राजा रंग सब बराबर यहां पर है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑटोक्रेटिक आपको फंक्शन नहीं करने देगा। इसके साथ ही आप अगर देखेंगे, ये ऑटोक्रेटिक फंक्शन तो करने नहीं देगा। और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या होगा, अब जब आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इन चीजों को जान गए कि ये पूरी, अगर आपने पूरी जर्नी को देखी, इसको समझा आपने, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अब आप प्रियम्बल को उठाएं अपने किताब में और प्रियम्बल को देखें। प्रियम्बल कहता क्या है, प्रियम्बल टॉक्स अबाउट ऑल द वैल्यूज, जो भी हमारा वैल्यूज था, जो बातें हमारी हुई हिस्टोरिकल फैक्ट्स के साथ, वो प्रियम्बल में उन्होंने लेके आए। दैट वॉज द वैल्यूज इनग्रेंड इन टू द प्रियम्बल। इवन इसमें एक डिबेट चला कि क्या प्रियम्बल को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट माना जाए या ना माना जाए। तो जब री बेरुबारी यूनियन के मैटर में अगर ये मुद्दा उठा, उस समय ये बोला गया कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट अ, दिस इंडियन प्रियम्बल इज नॉट अ पार्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। बट लेटर ऑन इन केशव नंदा भारती केस इन 1973, वहां पर बोला गया कि इंडियन जो प्रियम्बल है इज अ
part of the Indian constitution, part of the, or essential part of the Indian constitution. To understand the provisions of the Indian constitution, we have to look into the preamble. और यहाँ पर से हमें कॉन्स्टिट्यूशन मेकर के उसके माइंड को समझने का एक नजरिया मिलता है. प्रीएम्बल गिव्स अ ब्रॉडर पर्सपेक्टिव इनटू द डिटेल्स ऑफ द डिस्कशंस, द डिटेल्स ऑफ द जो डिबेट चलता रहा पार्लियामेंट में बिफोर कि ये कॉन्स्टिट्यूशन को इनैक्ट और अडॉप्ट किया जाए. तो उनके पूरे प्रोविजंस में बताया गया कि प्रीएम्बल को देखना जरूरी है एंड इट इज एन एसेंशियल पार्ट ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. किस में बोला गया? रीबेरुबारी यूनियन केस में. रीबेरुबारी यूनियन केस, इसमें बोला गया कि प्रीएम्बल इज नॉट अ पार्ट, नॉट अ पार्ट, ये नॉट अ पार्ट ऑफ, नॉट अ पार्ट of the Indian Constitution. लेकिन इसी को उलटते हुए रीबेरुबारी के बाद केशव नंदा भारती केस, केशवा नंदा भारती केस, केस 1973 a landmark judgment आया. और आप देखेंगे ये बाद में बेसिक स्ट्रक्चर की भी बात करता है. ये चीज आपको पढ़ना है, बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है. इसमें आया कि नाउ केशव नंदा में बोला गया कि प्रीएम्बल इज अ एसेंशियल पार्ट, एसेंशियल पार्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. उसका एसेंशियल पार्ट है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का. ये कौन? केशव नंदा भारती में बोला गया एसेंशियल पार्ट, एसेंशियल पार्ट ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. तो जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल जो है वो सारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ने वो पूरे वैल्यूज जो लेकर आए थे, जो उन्होंने देखा था कि अभी तक में कितने डिबे, कितने चीजों को, जैसे कि अनटचेबल्स हो गए वीकर सेक्शंस के लिए, इसमें कई प्रोविजंस आप देखेंगे, मैं वो लेटर ऑन वी विल डिस्कस इनटू द डिटेल्स ऑफ ऑल थिंग्स, बट मैं एक कर्सरी आपको व्यू दे रहा हूं कि किस तरह से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को आपको देखना चाहिए. प्रीएम्बल में, अगर आप प्रीएम्बल के डिटेल्स में जाएंगे तो प्रीएम्बल क्या कहता है? प्रीएम्बल कहता है, टॉक्स अबाउट वी द पीपल ऑफ इंडिया, द पीपल ऑफ इंडिया, इंडिया, वी द पीपल ऑफ इंडिया हैविंग रिजॉल्व टू कॉन्स्टिट्यूट इंडिया इंटू अ सोवरन, इंडिया इंटू अ sovereign socialist secular democratic republic. ये सारी चीज आप देखें तो what it talks about, secular, जो मैंने आपको पहले बताया कि सेक्युलर 42nd अमेंडमेंट से इसको डाल दिया गया, लेकिन पहले से ये सेक्युलर आपके पास है क्योंकि आपको रिलीजियस फ्रीडम इसमें, फंडामेंटल राइट्स में प्रोवाइडेड है. आपके इसमें अगर प्रीएम्बल के डिटेल्स में अगर जाएंगे तो प्रीएम्बल में आप सोशलिस्ट की बात में इसको जोड़ा गया 42nd अमेंडमेंट में, लेकिन जब आप देखेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन उसमें ये सब वर्ड इसमें ऐड किए गए हैं 42nd अमेंडमेंट के द्वारा, 42nd अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी, ये सब इसमें जोड़े गए. दीज आर इंक्लूडेड बाय दिस 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट. तो व्हाट वी हैव सीन इज प्रीएम्बल हैव इनकॉर्पोरेटेड ऑल द वैल्यूज, जो पॉलिटिकल फिलॉसफी थी, जो स्पिरिट था, इसको लेकर चलना है हमें. सोवरेन का मतलब ये हो गया कि कौन सोवरेन है, सोवरेन का मतलब किसने इसको पावर दिया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, वी द पीपल ने, भारत के सारे जो व्यक्ति हैं वो, उनके पास वो सोवरेनिटी, सोवरेनिटी रिसाइड्स इन वी द पीपल ऑफ इंडिया. किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति के पास सोवरेनिटी नहीं है, सोवरेनिटी है वी द पीपल ऑफ इंडिया. सोवरेन, सोवरेन, इंडिया इज फ्री इन taking all its decision, internal as well as external decision, उसकी territorial limit जहां तक है वो अपना decision लेगा.
ये, क्योंकि आप अगर पीछे जाएंगे तो आप ये देखेंगे कि जब हिस्ट्री में अगर चले जाएंगे तो उसमें भी क्या होता था, लड़ाई चलती थी कि अपनी सोवरेनिटी की रक्षा करने के लिए। हमारा ये क्षेत्र है, सुमेध यज्ञ किया जाता था, कई चीज आप देखेंगे, तो वहां से वो वैल्यूज हम लेकर आए। इवन ब्रिटिश एरा के समय में जो जितने संघर्ष हुए, 1857 रिवोल्ट और सारे जो रिवोल्ट्स आप देखते हैं टिल 1947 जब हम आजाद हुए, तब तक में इतना हम लोग मैच्योर एनफ हो गए थे इन चीजों को समझने के लिए, उन स्थिति को समझने के लिए। और कई जो समस्याएं थे समाज में, हरिजन मूवमेंट लेके आए और इसमें कई लोगों ने, जैसे डॉक्टर बी आर अम्बेडकर, गांधी जी, सब ने इसमें काम किया, विवेकानंद जी ने, सब ने इसमें काम किया था। तो प्रियम्बल को हम इस तरह से लेके आए और इस सारे वैल्यूज को इनकॉर्पोरेट किया इसमें प्रियम्बल में। और आप जोड़े इसमें, इसमें इक्वालिटी की बात कर रहे हैं, इक्वालिटी। आप यहां देखें इक्वालिटी, व्हाट इज इक्वालिटी, इक्वालिटी की पहले से बात है, सोशल इक्वालिटी, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल इक्वालिटी, सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल इक्वालिटी। अगर आप पीछे में जाएंगे तो क्या सोशल इक्वालिटी की बात हम पहले से नहीं कर रहे हैं कि सब जैनिज्म, अगर आप देखेंगे बुद्धिज्म की देखेंगे बात, जो जो वर्ण व्यवस्था देखेंगे, उन सब में जो प्रॉब्लम्स हुए उसके लिए कितने संघर्ष हुए, तो इन सब के लिए सोशल इक्वालिटी की बात करते। और आज हम ये सोशल इक्वालिटी को, जो इक्वालिटी में कंपोनेंट है सोशल में, आज हमने क्या किया है, थ्रू रिजर्वेशन, रिजर्वेशन। और ये रिजर्वेशन वीकर सेक्शन, वुमेन, चाइल्ड, इन सब के लिए अलग प्रोविजंस हमने बनाए। क्यों? क्योंकि सोशल इक्वालिटी अचीव करना है। इकोनॉमिक इक्वालिटी, इकोनॉमिक इक्वालिटी का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आपने बोल दिया इकोनॉमिक इक्वालिटी, कि हमने क्या किया इकोनॉमिक इक्वालिटी के लिए, आर्टिकल 19 में इकोनॉमिक इक्वालिटी हमने क्या किया था, राइट टू दिया था प्रॉपर्टी, हमने वहां से राइट टू प्रॉपर्टी को हटा लिया, राइट टू प्रॉपर्टी नाउ 300 आर्टिकल 300A में इसको इनकॉर्पोरेट कर दिया। अब इट हैज बिकम, राइट टू प्रॉपर्टी हैज बिकम अ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, जो था अब पहले फंडामेंटल राइट था, अब इट बिकम्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट। अब उसके लिए आप हैबियस का ये जो भी रिट है, रिट जितने 5 रिट्स हैं उसको आप नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये अब आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट रहा, आपका फंडामेंटल राइट नहीं है। आपको पता ही होगा कि जो भी रिट जारी किया जाता है, सुप्रीम कोर्ट जब रिट जारी करता है तो वो रिट जारी करता है आपके कोई भी, अगर ये फंडामेंटल राइट का वायलेशन हुआ है। इवन पॉलिटिकल इक्वालिटी की अगर बात करें, पॉलिटिकल इक्वालिटी में हमने क्या किया, हमने यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी की बात करी कि आप अगर 18 ईयर्स हैं तो आप क्या कर सकते हैं, राइट टू वोट आपके पास है। साथ में यू कैन बिकम अ प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, गवर्नर, एनी, यू कैन होल्ड एनी कॉन्स्टिट्यूशनल जो पोजीशन है, यू कैन होल्ड दैट कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन। तो हमने इक्वालिटी के साथ सारे चीजों को लेके चले आए। तो ये क्या है, ये सारे पॉलिटिकल फिलॉसफी की दो बात है। इसके साथ अगर आप देखें लिबर्टी, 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 आपको लिबर्टी उस समय भी लिबर्टी की बात क्या करते हैं, लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन, बिलीफ, फेथ, ये क्या कर रहे हैं आप, ये कहां से हम लेके आए, क्या हमको ये चीज, ये नया चीज हमने देखा है लिबर्टी? हम लिबर्टी को पहले से जानते हैं कि ये एक्सप्रेशन पहले हम क्या करते थे कि अगर आप देखेंगे सील के बारे में मैंने बताया आपको, वहां पर आप देखें कि आप डांसिंग स्टैच्यू को देख लीजिए, डांसिंग स्टैच्यू कल्चर आप देख लीजिए, ये सारा एक्सप्रेशन ही तो था। आपको फेथ में कोई जैन है, कोई बुद्धिज्म को फॉलो करता है, कोई मुस्लिम है, कोई क्रिश्चियनिटी, क्योंकि हमारे पास क्रिश्चियनिटी भी केरला में स्टार्ट हो गया, पोर्तुगीज लोग आए, क्रिश्चियनिटी, वी आर फॉलोइंग दिस ऑल, हमारे पास ये सारी आजादी, वी हैव इनकॉर्पोरेट, ये सारे जो हमने लिबर्टी ऑफ थॉट, बिलीफ, एक्सप्रेशन, ये सारे चीजों को हम लेकर आए। अभी आपने देखा होगा
कि वो बेथोवन का केस जिसमें कि राइट टू साइलेंस आपके पास वो प्रोविजन है कि नेशनल एंथम कोई अगर गा रहा है लेकिन फिर भी आप साइलेंट रहते हो, उसको केस ले गया केरला में, केरला का मैटर था, कोर्ट ने, एपेक्स कोर्ट ने बोला कि आप उस बिलीफ में हैं तो आप अगर आप खड़े भी हो जाते हैं और साइलेंट भी रहते हैं तो पर भी आप अपने यू हैव राइट टू एक्सप्रेस योरसेल्फ, तो वो सारे चीजें आप कहाँ से लेके आ रहे हैं? ये सारे पॉलिटिकल वैल्यूज को हमने इनकॉर्पोरेट किया अपने प्रियम्बल में, और प्रियम्बल को रीड करने के लिए आपका क्या तरीका होना चाहिए? व्हेन यू आर रीडिंग प्रियम्बल, प्रियम्बल इज अ गाइडलाइन, एक तरह से ब्लूप्रिंट है कि किस तरीके का आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन किस तरीके का होगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। प्रियम्बल को आप रीड, जैसे प्रियम्बल आप पढ़ते हैं प्रियम्बल, तो प्रियम्बल को साथ में पढ़िए डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी प्लस फंडामेंटल राइट के साथ आप इसको पढ़िए। व्हाई? प्रियम्बल किस चीज के बारे में बात कर रहा है? प्रियम्बल बात करता है कि किस तरह का गवर्नमेंट होना चाहिए, किस तरह का गवर्नमेंट और गवर्नेंस होना चाहिए, गवर्नेंस, ये आइडियल एस्पिरेशंस जो इसमें हैं, ये आपको डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसीज में मिल जाएंगे। 39 इंपॉर्टेंट आर्टिकल देख लें, 39B, 39C और यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात चल रही है, ये सारे आप देखें। आर्टिकल 50 टॉक्स अबाउट कि कभी भी एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी दोनों में सेपरेशन होना चाहिए, क्योंकि एक व्यक्ति उसके पास कभी भी पावर को आप कंसंट्रेट नहीं कर सकते। एग्जीक्यूटिव जो चीजों को इंप्लीमेंट कर रहा है, अगर उससे कोई गलती होगी, अगर उसी को हम जज बना देते हैं तो फिर नेचुरल जस्टिस, रूल ऑफ लॉ इसके अगेंस्ट चला जाएगा, आर्बिट्ररी डिसीजन हो सकता है। सो टू रीड प्रियम्बल इन टोटैलिटी, व्हाट यू हैव टू डू इज प्रियम्बल को पढ़िए, उसके पूरे पॉलिटिकल फिलॉसफी के साथ पढ़िए, उसके थॉट्स, स्पिरिट, वैल्यूज को लेकर आप चलिए, प्लस प्रियम्बल के साथ आप डायरेक्टिव प्रिंसिपल पढ़िए, क्योंकि प्रियम्बल टॉक्स अबाउट गवर्नमेंट किस तरह के होने चाहिए, गवर्नेंस, क्योंकि डेमोक्रेसी की बात करता है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक जो है, हम कोई टिटुलर हेड जो कोई राजा प्रेसिडेंट को मनोनीत नहीं करते, अब जो है हम उनको इलेक्ट कर रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर, ये सब सारे चीज, डेमोक्रेसी इज अ वर्ड जिसमें डेमोस और क्रेटिक, डेमोस्क्रेटिक, डेमोस मीन्स पीपल, क्रेटिक मीन्स रूल, दैट इज रूल बाय द पीपल। आपको याद ही होगा कि रूल, ये जो भी चीज है, रूल बाय द पीपल, फॉर द पीपल एंड ऑफ द पीपल, ये चीज होता है। तो आपको इस तरह से पढ़ना है कि प्रियम्बल आप पढ़ें, डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी साथ में इनकॉर्पोरेट करें, फंडामेंटल राइट्स को पढ़ें, और साथ में सारे सेक्शन, सारे आर्टिकल्स को आपको ध्यान रखना है। एक चीज और आपको बता दूं मैं, जब आप इन चीजों को कर लेंगे, आफ्टर प्रियम्बल और आपने इंडियन पॉलिटिकल फिलॉसफी आपने साथ में देख लिया कि कितने आर्टिकल्स हैं इसमें, आर्टिकल्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, शेड्यूल क्या है इसके, शेड्यूल कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कितने हो गए हैं इसमें, पार्ट कितने थे, ये सारे माइन्यूट डिटेल में यू हैव टू रीड इनटू, बिकॉज सवाल यहीं से पूछे जाते हैं। प्रियम्बल को और इंडियन पॉलिटिकल फिलॉसफी को एक एक पॉइंट पूछे जाते हैं, आपसे ये पूछेंगे कि ऑर्डर क्या है, जैसे मैंने बताया सोवरेन, सोशलिस्ट, सेक्युलर, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, इसी ऑर्डर में सवाल पूछ देगा कि क्या, तो आपको याद रहना चाहिए पहले सोवरेन है, सोशलिस्ट है, सेक्युलर, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक है। अब इसके बाद अगर आप जब इन चीजों को ये इंट्रोडक्टरी क्लास के थ्रू चीजों को अगर आप समझ गए, थोड़ा सा अगर ओवरव्यू आपको मिल गया होगा, तो आप क्या करें कि आफ्टर दिस सेशन जो भी इन्होंने स्टार्ट किया है, गो एंड प्रियम, सारे इन चीजों को आप एक बार पढ़िए, एंड प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है रिलेटेड टू प्रियम्बल, प्रियम्बल इन चीजों को बना जाइए। साथ में अगर मेंस के जो क्वेश्चन है, मेंस क्वेश्चन
अगर पॉलिटिकल फिलॉसफी से रिलेटेड है, पॉलिटिकल फिलॉसफी, आप उनको देखिए क्वेश्चन को और कोशिश करिए कि क्या आप इन चीजों को वहां पर जोड़ सकते हैं। अगर इफ इज पॉसिबल, अगर आप कर सकते हैं और इन तरह से अपने माइंड को ट्यून अप करिए ताकि आप धीरे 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 धीरे, ऐसा नहीं कि आज ही हो जाएगा, बट यू हैव टू ट्राई इट, और इंसेसेंटली ट्राई करते रहना पड़ेगा ताकि आप बेहतर तरीके से इस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, इसके कॉन्सेप्ट को आप समझ पाए और प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन साथ ही मेंस एग्जामिनेशन इसको हैंडल कर पाए। विथ ऑल दिस, अब इसके बाद जो अगला जो सेशन होगा लेंगे हम लोग, तो उसमें इसके बाद का क्लास लेंगे और इसके बाद के चीजों पर चर्चा करेंगे कि प्रीएम्बल में, प्रीएम्बल को थोड़ा और डिटेल में, फिर फंडामेंटल राइट्स में चले जाएंगे और इस तरह से हम लोग मूव करेंगे ताकि आपको एक बेहतर समझ डेवलप हो सके। विथ ऑल दिस, थैंक यू फॉर दिस ब्यूटिफुल सेशन। थैंक यू।